अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स। दोस्तों आज जिस मोबाइल के लिए मैं आप लोगों की अनबॉक्सिंग लिख रहे हैं दोस्तों, मोबाइल का नाम है Oppo A5 2020। और दोस्तों ये मेरे चैनल की फर्स्ट वीडियो है, तो दोस्तों मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। दोस्तों आने वाली वीडियोस में गेमिंग टेस्ट और चार्जिंग टेस्ट भी करूँगा। और दोस्तों आप लोग इसकी कंपैरिजन वगैरह देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन दबा दें। और दोस्तों अब हम इसकी अनबॉक्सिंग की तरफ चलते हैं। और दोस्तों ये देखें, ओप्पो का इन लोगों ने टिपिकल का बॉक्स दिया हुआ है। और दोस्तों ओप्पो लिखा हुआ ओप्पो A5 2020। और दोस्तों ये वाइट कलर में है। और ऊपर इन लोगों ने लिखा हुआ है 4 एंड 128 GB स्टोरेज है दोस्तों, 4 GB रैम एंड 128 GB स्टोरेज है। और दोस्तों हम इसके बैक पे देख लेते हैं अब इसके बैक पे क्या क्या है। दोस्तों यहाँ पे इन लोगों ने क्वाड कैमरा दिए हुए हैं। दोस्तों 5000 mAh की इसमें बैटरी है, डुअल स्पीकर हैं। और दोस्तों इसमें जो प्रोसेसर दिया हुआ है स्नैपड्रैगन 665 का प्रोसेसर दिया हुआ है। और दोस्तों अब इसको बॉक्स को ओपन करते हैं हम। और सबसे पहले जो बॉक्स आता है दोस्तों, छोटा सा बॉक्स है। इस बॉक्स में दोस्तों ऊपर लिखा हुआ ओप्पो, इस बॉक्स को दोस्तों ओपन करेंगे तो दोस्तों इसमें सबसे पहले जो है एक सिलिकॉन केस है। और दोस्तों साथ यूज़र मैनुअल है। सिलिकॉन को साइड पर रखते हैं, सिलिकॉन को यूज़र मैनुअल है। उसके बाद जो दोस्तों सिम ट्रे पिन होती है वो है। और दोस्तों अब मोबाइल को बाहर निकाल लेते हैं। और दोस्तों ये वाइट कलर में है, इसको साइड पे रख देते हैं और बॉक्स में देख लेते हैं क्या क्या है। दोस्तों ये चार्जर है, एक हैंड फ्री है और एक टाइप सी केबल है। अब ये देख लें, टाइप सी केबल है। और दोस्तों ये टाइप सी केबल है लेकिन फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता, क्योंकि दोस्तों चार्जर 2 एम्पेयर का है। ये फोकस कर ले, ये देखें फोकस कर लिया। और दोस्तों आप देख सकें। अब दोस्तों मोबाइल को रैपर से बाहर निकाल लेते हैं और फिर इस मोबाइल को ऑन करते हैं और फिर सेट वगैरह करके फिर इसको स्टार्ट करते हैं मोबाइल को लेते हैं। और दोस्तों देखिए मोबाइल ऑन हो रहा है। और दोस्तों ये ओप्पो का मोबाइल बस तो जितनी देर में मोबाइल स्टार्ट हो रहा है दोस्तों, इस साइड पे इसका पावर ऑन ऑफ बटन है, इस साइड पे दोस्तों वॉल्यूम बटन है, ऊपर सिम ट्रे है। और दोस्तों बैक से वाइट है। और दोस्तों बैक पे क्वाड कैमरा है, जिसमें से एक 12 मेगापिक्सल का सेंसर, एक 8 मेगापिक्सल का, एक 2 मेगापिक्सल का, और आखिरी जो कैमरा बैक पे वो भी दोस्तों 2 मेगापिक्सल का है। उसके नीचे एक फिंगरप्रिंट है। और फ्रंट पे जो सेंसर है दोस्तों वो 8 मेगापिक्सल है। और दोस्तों इतनी देर में मोबाइल भी ऑन हो गया है। दोस्तों ये मोबाइल को ऑन कर लेते हैं। और दोस्तों इसमें कलर OS 6 है। और दोस्तों एक कैमरा वगैरह देख लेते हैं, देख लें। ये फोकस थोड़ा सा कर लें मोबाइल। और ये दोस्तों ये वाइड एंगल कैमरा देख लें, जिसमें हम दोस्तों ज़्यादा सारी चीज़ें ला सकते हैं। और दोस्तों ये फ्रंट कैमरा है, ये वीडियो मैं बना रहा और मेरा फेस आ गया दोस्तों। और दोस्तों इसके साइड पे काफ़ी मोड्स दिए हुए हैं, स्लो मोशन का मोड है, काफ़ी मोड्स हैं दोस्तों। और दोस्तों ये 720 की स्क्रीन है, 720p की। और दोस्तों ये बैक से वाइट कलर में है। और इसमें दो दोस्तों वेरिएंट है, एक ब्लैक और एक वाइट। आने वाली वीडियो में आप इसका ब्लैक वेरिएंट भी देख सकेंगे। और दोस्तों नीचे वाली साइड पे दिया हुआ है एक चार्जिंग पोर्ट, एक हेडफोन जैक और स्पीकर ग्रिल है। हमने इसके स्पीकर ग्रिल वगैरह देख लिए, अब इसकी स्टोरेज वगैरह देख लेते हैं। इसमें कितनी स्टोरेज है, 128 में से कितनी जीबी स्टोरेज अवेलेबल है, अब वो चेक कर लेते हैं दोस्तों। ये अबाउट फ़ोन मिल गया दोस्तों। अबाउट फ़ोन पे क्लिक किया, अब नीचे आते हैं तो दोस्तों इसमें जो एंड्रॉयड है वो पाई है इंस्टॉल। और बैक कर लेते हैं। और दोस्तों जिसमें 4 GB की रैम लगाई गई है और 128 में से 105 GB आप यूज़ करने के लिए है, आपके पास अवेलेबल है। 105 GB आपके पास यूज़ करने के लेबल है। और दोस्तों आप इसका रिव्यू देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, साथ बेल आइकन को दबा देना। और दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दें, इस वीडियो को दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। और दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही।